कट हो रहा है। हेलो हेलो हेलो, कैन यू हेयर मी? हेलो हेलो, आप लाइव हो, आप स्टार्ट करो, सुनाई दे रहा है सब। ठीक है, वहाँ के ऐसे चला दे सामने का। जी आदाब, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो मैं शुरू करता हूँ। सब आ रहा है, अब बोलो। हाँ, रिकनेक्टिंग आ रहा ठीक है। होगा तो आप बोलो, थोड़ा देर रुक जाएगा। जी मनोज जी नमस्कार, सरिता जी नमस्कार। सबसे पहले तो शाश्वत मंच को मेरा प्रणाम, और शाश्वत मंच के इस खूबसूरत मंच से मैं आपसे मुखातिब हूँ, मुंबई से डॉक्टर लक्ष्मण शर्मा वाहिद। मैं बेहद ममनून और मशकूर हूँ मनोज भाई का, जिन्होंने मुझे यहाँ दावत दी। मैं अपना सफ़र शुरू करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि एक प्यार मोहब्बत के माहौल से इसको शुरू किया जाए। आप अपनी दुआओं से नवाजते रहिए। मैंने कहा कि न हो एहसास जिसमें कोई वो सीना नहीं रखता, न हो एहसास जिसमें कोई वो सीना नहीं रखता, अदावत लाख हो दिल में कभी कीना नहीं रखता, रहे खामोश हरदम मैं अपने घर में ऐसा कोई आईना नहीं रखता। जी बहुत शुक्रिया, आपने मेरी किताब को अपनी मोहब्बतों से नवाजा और मैं यहाँ से गज़ल का मतलब हाजिर करता हूँ। मैंने कहा कि मैं गम बनकर पिघलना चाहता हूँ, मैं गम बनकर पिघलना चाहता हूँ तेरे सफ़र की इब्तिदा में साथ तेरे महज 2 गाम चलना चाहता हूँ। मैं गम बनकर पिघलना चाहता हूँ तेरे अश्कों में ढलना चाहता हूँ, महज 2 गाम चलना चाहता हूँ। शेर सुने कि जफा के दौर में भी एक जुनून है, जफा के दौर में भी एक जुनून है, जफा का रुख बदलना चाहता हूँ। और खुशी मेरे मुकद्दर में है लेकिन, खुशी मेरे मुकद्दर में है लेकिन मैं तेरे गम में जलना चाहता हूँ। खुशी मेरे मुकद्दर में है लेकिन मैं तेरे गम में जलना चाहता हूँ। और मनोज जी शेर सुनिए कि सफ़र में थाम ले तू हाथ मेरा, सफ़र में थाम ले तू हाथ मेरा, मैं तेरे साथ चलना चाहता हूँ। भटक कर थक गया हूँ तीरगी में, अंधेरों से निकलना चाहता हूँ। भटक कर थक गया हूँ तीरगी में, अंधेरों से निकलना चाहता हूँ। और शेर सुनिए सरिता जी कि हसरत है तू मेरा नाखुदा हो, हसरत है तू मेरा नाखुदा हो, भंवर से मैं निकलना चाहता हूँ। सदफ जैसी तेरी आँखों से वाहिद, सदफ जैसी तेरी आँखों से वाहिद, गौहर बनकर उछलना चाहता हूँ। मैं गम बनकर पिघलना चाहता हूँ, तेरे अश्कों में ढलना चाहता हूँ। सफ़र की इब्तिदा में साथ तेरे महज 2 गाम चलना चाहता हूँ। जी बहुत शुक्रिया, आपने अपनी मोहब्बतों से नवाजा। और ये पैगाम मैंने किसी को भेजा, बहुत पुरानी बात है। मनोज जी इस बात से शायद ज़्यादा इत्तेफाक रख पाएंगे। कॉलेज का वक्त ऐसे हुआ करता था, तो वहाँ से मुझे मिलने का दावतनामा आया कि आप आइए और मिलिए। और मैंने ये कह के मना कर दी कि दोपहर का वक्त है, आप रुस्वा हो जाएंगी। उन्होंने वहाँ से ख़त लिखा, ख़त का लब्बो लबाब मैं आपको दे रहा हूँ। और फिर उस पहली मुलाकात, उस पहली डेट की मुलाकात जब हम जहाँ मिले थे, क्या ख़त में लिखा था हाजिर करता हूँ। उस सिया जुल्फ़ की मल्लिका ने जिससे हमने मोहब्बत की, उसने लिखा कि तू कहे तो मौत को मोहब्बत की सौगात कर दूँ, तू कहे
तू कहे तो मौत को मोहब्बत की सौगात कर दूं, हो इशारा तो पैदा मचलते हुए जज्बात कर दूं, हमसे मिलने का वादा तो करो वाहिद, मैं आफताब छुपा लूं जुल्फों में दिन में रात कर दूं, मैं आफताब छुपा लूं जुल्फों में दिन में रात कर दूं। और फिर हमारी पहली मुलाकात, पहली डेट, इस उम्मीद के साथ इस गज़ल को पढ़ रहा हूँ कि आप सबको भी अपनी पहली डेट याद आ जाए, क्योंकि जहाँ भी पहली शब्द जुड़ा होता है वो ताउम्र साथ रहता है। पहली नौकरी, पहली सैलरी, पहला प्रमोशन, पहली बीवी और बड़ा बड़ा जो आप सब इजाफतें लगा सके वो मैं हाजिर करता हूँ। मैंने कहा कि रात भर इश्क का खेल चलता रहा, रात भर इश्क का खेल चलता रहा, वो मुझे और मैं उसको छलता रहा। रात भर इश्क का खेल चलता रहा, वो मुझे और मैं उसको छलता रहा। रात ढलती रही, बात चलती रही। वो दौर, वो वक्त, वो लम्हात ऐसे ही होते हैं कि रात ढलती रही, बात चलती रही, दौर शिकवे शिकायत का चलता रहा, और प्यार का सिलसिला कुछ चला इस तरह। प्यार का सिलसिला कुछ चला इस तरह, शोला शबनम के पहलू में पलता रहा। प्यार का सिलसिला कुछ चला इस तरह रहा। और शेर देखें कि मुस्कुराकर वो अंगड़ाई लेते रहे, मुस्कुराकर, सरिता जी, मुस्कुराकर वो अंगड़ाई लेते रहे, करवटें सब्ज मौसम बदलता रहा। मुस्कुराकर वो अंगड़ाई लेते रहे, करवटें सब्ज मौसम बदलता रहा। मेरे सामने आते जाते रहे, चांद बादल में छिपता निकलता रहा। मुस्कुराकर वो अंगड़ाई लेते रहे, करवटें सब्ज मौसम बदलता रहा, वो मेरे सामने आते जाते रहे, चांद बादल में छिपता निकलता रहा। और कुदरत की, चीनो ये लाइट जला दे, कुदरत की करिश्माएं भी देखो, मेहरबान चांदनी हम पे होती रही, मेहरबान चांदनी हम पे होती रही, दो जहां मेहरबान चांदनी हम पे होती रही, उसको पाने का गम दिल में पलता रहा। मेहरबान चांदनी हम पे होती रही, उसको पाने का गम दिल में पलता रहा। उम्मीदें शब भी इस तरह से बुझती रही, उम्मीदें शब भी इस तरह से बुझती रही, मोम का जिस्म जैसे पिघलता रहा। उम्मीदें शब भी इस तरह से बुझती रही, मोम का जिस्म जैसे पिघलता रहा। नींद टूटी सहर देकर दस्तक गई, ख्वाब खुशी से वाहिद बहलता रहा। सहर टूटी, मक्ता हाजिर कर रहा हूं, नींद टूटी सहर देकर दस्तक गई, ख्वाब खुशी से वाहिद बहलता रहा। रात भर इश्क का खेल चलता रहा, वो मुझे और मैं उसको छलता रहा। नींद आंखों से रूठी रही सुबह तक, इंतजार उसका दिल में मचलता रहा। बहुत शुक्रिया। और दोस्तों, ये वो वक्त था, वो दौर था कि जब लक्ष्मण शर्मा से डॉक्टर लक्ष्मण शर्मा हो चुके थे और डॉक्टर लक्ष्मण शर्मा से डॉक्टर वाहिद शर्मा हो चुके थे। थोड़ी बहुत मकबूलियत हो गई थी, लोगों ने बुलाना शुरू किया। एक मुशायरे में मुझे बुलाया गया बड़े लंबे अरसे के बाद, और जो नाज़िम हुजूर थे उन्होंने मेरे जब पढ़ने का वक्त आया तो उन्होंने ऐलान किया कि हमारे शहर की कलेक्टर साहिबा, सच्ची घटना है मगर नाम काल्पनिक है, हमारे शहर की कलेक्टर साहिबा नीलम यहाँ पर हाजिर हैं और उनके पतिदेव, उनके शौहर
जो पुलिस कमिश्नर है अपने शहर के, वो यहाँ पर हाजिर हैं, पहले सफ़े में विराजमान हैं। हम उनका भी इस्तकबाल करते हैं। वो नाम जैसे ही मैंने सुना, जहन और दिल में एक बिजली सी कौंध गई, नज़र से नज़र मिली, बहुत सी बातें हुई, एक पल में सब कुछ ख़त्म हुआ। उस वक्त जो कलाम मैंने हाजिर किया वो मैं आपको दे रहा हूँ, इस उम्मीद के साथ कि आप अपनी मोहब्बतों से उसको नवाजेंगे। मैंने कहा कि उसके पहले एक कथा हाजिर करता हूँ। मैंने कहा कि दिल की हसरत है। देखिए, बचपन का प्यार आपका सामने बैठा है, आप कुछ कह भी नहीं सकते, लेकिन शायर एक ऐसी फितरतन बीमारी होती है जो अपनी बात कहने से कभी चूकता नहीं है। मैंने कहा कि दिल की हसरत है ये चांद महकता देखें। दिल की हसरत है ये चांद महकता देखें, घर के आंगन में कभी चांद उतरता देखें, दामने शब में इन आँखों से भला क्या क्या देखें, चांद देखें कि तेरा चांद सा चेहरा देखें। दिल की हसरत है कि चांद महकता देखें, घर के आंगन में चांद उतरता देखें, दामने शब में इन आँखों से भला क्या क्या देखें, चांद देखें कि तेरा चांद सा चेहरा देखें। और दोस्तों, जो गज़ल मैंने हाजिर की उसका मतलब हाजिर करता हूँ कि खुलूस व मोहब्बत की तस्वीर हो तुम, खुलूस व मोहब्बत की तस्वीर हो तुम, इबादत सदाकत की तासीर हो तुम, खुलूस व मोहब्बत की तस्वीर हो तुम, इबादत सदाकत की तासीर हो तुम, और जिया तुमसे लेते हैं चांद और तारे। जिया तुमसे लेते हैं चांद और तारे, खुदा की वो अदना सी तनवीर हो तुम। आप तमाम नाज़रीन को एक बात मैं वाज़ेह कर दूं, आप यकीन माने कि जो लोग मुझे नहीं सुन पा रहे हैं और जब आप उनको बताएंगे कि आपने क्या सुना, उनको अफसोस होगा कि उन्होंने बहुत कुछ मिस किया। आप मुझे 3 लोग स्क्रीन पर दिख रहे हैं, मेरे लिए 300 के बराबर हैं। अपनी दुआओं से नवाजते रहिए, मैं आपको आज बहुत कुछ देने वाला हूँ। खुलूस व मोहब्बत की तस्वीर हो तुम, इबादत सदाकत की तासीर हो तुम, जिया रोशनी, जिया तुमसे लेते हैं चांद और तारे, खुदा की वो अदना सी तनवीर हो तुम। और शेर सुनिए कि कबाएं कतर के बला तुमको देखें। कबा जो फूल के नीचे हरे रंग की जो पंखुड़ी होती हैं उनको कबा बोलते हैं, या आप यूँ कहें कि हम कभी कभी हमारी महिलाएं और जो गाउन पहनती हैं वन पीस, उसको भी कबा कहते हैं। कि कबाएं कतर के भला तुमको देखें, नजाकत नफासत की तासीर हो तुम। कबाएं कतर के भला तुमको देखें, कबाएं कतर के भला तुमको देखें, नजाकत नफासत की जागीर हो तुम। और शेर सुनिए, मैंने कहा कि उर्दू का एक लफ्ज़ है तहरीर, लिखावट को कहते हैं, कि लिखा बरगे गुल पर जिसे तितलियों ने, लिखा बरगे गुल पर जिसे तितलियों ने, वो महकी हुई कोई तहरीर हो तुम। लिखा बरगे गुल पर जिसे तितलियों ने, वो महकी हुई कोई तहरीर हो तुम। और ये नाज़ो नखरे भी कुछ कम नहीं हैं। आज भी वही नज़ाकत है कि ये नाज़ो नखरे भी कुछ कम नहीं हैं, निगाहों से दिल तक की जंजीर हो तुम। ये नाज़ो नखरे भी कुछ कम नहीं हैं, निगाहों से दिल तक की जंजीर हो तुम। और किया कत्ल सबको निगाहों से जालिम, किया कत्ल सबको निगाहों से जालिम, हकीकत में एक ऐसी शमशीर हो तुम। किया कत्ल सबको निगाहों से जालिम, हकीकत में एक ऐसी शमशीर हो तुम। और इस गज़ल का सबसे मकबूल शेर, जिसके लिए पूरी गज़ल कही थी, कि जिसे लोग कहते हैं हुस्न मुजस्सम,
जिसे, मनोज जी, जी मैं हाजिर करता हूं कि जिसे लोग कहते हैं हुस्ने मुजस्सम, खुदा की वो अनमोल तामीर हो तुम। जिसे लोग कहते हैं हुस्ने मुजस्सम, खुदा की वो अनमोल तामीर हो तुम। अब दिल टूटने का वक्त भी आ गया कि सजदे में सर दफतन झुक रहा है, कि सजदे में सर दफतन झुक रहा है। वो खुश वक्त है जिसकी तकदीर हो तुम। सजदे में सर दफतन झुक रहा है, वो खुश वक्त है जिसकी तकदीर हो तुम। और मक्ता हाजिर करता हूं कि फलक पर बनाऊंगा, फलक पर बनाऊंगा, फलक पर बनाऊंगा कसरे मोहब्बत की वाहिद के ख्वाबों की तावीर हो तुम। खुलूस व मोहब्बत की तस्वीर हो तुम, इबादत सदाकत की तासीर हो तुम। जिया तुमसे लेते हैं चांद और तारे, खुदा की वो अदनासी तनवीर हो तुम। खुदा की वो अदनासी तनवीर हो तुम। बहुत बहुत शुक्रिया। और वक्त अगर गवारा है तो यहाँ के आगे का सिलसिला भी शुरू करता हूँ कि इसके बाद में दिल टूटा और बहुत बेदर्दी से टूटा। फिर शायरी का अंदाज भी बदला, दिल के तड़पने का मौसम भी बदला, और तब ये गज़ल कही कि कौन जाने कि मेरे दिल में हैं छाले कितने, कौन जाने कि मेरे दिल में हैं छाले कितने, पी गया हंसते हुए जहर के प्याले कितने। सरिता जी बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। कौन जाने कि मेरे दिल में हैं छाले कितने, पी गया हंसते हुए जहर के प्याले कितने। अब मेरी खुददार तबीयत ने गवारा न किया, मेरी खुददार तबीयत ने गवारा न किया। थे मेरे सामने सोने के निवाले कितने। और शेर सुनिए, दर्दो गम रंजो अलम आहो फुगा और आंसू, दर्दो गम रंजो अलम आहो फुगा और आंसू, हैं मुसीबत में मेरे चाहने वाले कितने। दर्दो गम रंजो अलम आहो फुगा और आंसू, है मुसीबत में मेरे चाहने वाले कितने। अहदे हाजिर के अंधेरों जरा ये भी देखो, अहदे हाजिर के अंधेरों जरा ये भी देखो, हैं मेरी आंखों में खुश रंग उजाले कितने। अहदे हाजिर के अंधेरों जरा ये भी देखो, हैं मेरी आंखों में खुश रंग उजाले कितने। और ऐ अहिंसा के मुखालिफ तुझे एहसास भी है, ऐ अहिंसा के मुखालिफ तुझे एहसास भी है, मस्जिदें कितनी जली और शिवाले कितने। ऐ अहिंसा के मुखालिफ तुझे एहसास भी है, मस्जिदें कितनी जली और शिवाले कितने। वक्त ने हर लम्हा दे करके तरक्की के परे, वक्त ने हर लम्हा, कुर्सी साहब आदाब, वक्त ने हर लम्हा दे करके तरक्की के फरेब, उजले तन वालों के मन कर दिए काले कितने। और ढूंढने उनको मैं निकला तो कहूं क्या वाहिद, ढूंढने उनको मैं निकला तो कहूं क्या वाहिद। फूट कर रोए मेरे पांव के छाले कितने, कौन जाने कि मेरे दिल में हैं छाले कितने, कौन जाने कि मेरे दिल में हैं छाले कितने। पी गया हंसते हुए जहर के प्याले कितने, मेरी खुददार तबीयत ने गवारा न किया, थे मेरे सामने सोने के निवाले कितने। जी बहुत शुक्रिया। और आप जो हौसला दे रहे हैं उससे तो लगता है कि शायद रात भी छोटी पड़े। एक गज़ल और हाजिर करता हूँ। खुर्शीद भाई आदाब।
मैंने कहा कि अब देखिए सिलसिला शुरू हो चुका है, तो मैंने कहा चाक दामन दिले सदचाक लिए फिरता हूँ, चाक दामन दिले सदचाक लिए फिरता हूँ, उजड़े गुलशन की बची खाक लिए फिरता हूँ, चाक दामन दिले सदचाक लिए फिरता हूँ, उजड़े गुलशन की बची खाक लिए फिरता हूँ, कोई तो किस्सा गम आके सुनेगा वाहिद, बेसदा लब तहे अफलाक लिए फिरता हूँ, बेसदा लब तहे अफलाक लिए फिरता हूँ। और तब ये कलाम मैंने कहा कि कुछ गम नहीं जो टूट गया मैं बिखर गया, कुछ गम नहीं जो टूट गया मैं बिखर गया, खुश हूं अमीरे शहर का चेहरा उतर गया, कुछ गम नहीं जो टूट गया मैं बिखर गया, खुश हूं अमीरे शहर का चेहरा उतर गया। और शेर सुनिए कि महरूमियों की धूप में जलता रहा हूं मैं, महरूमियों की धूप में जलता रहा हूं मैं, खाकी बदन है खाक मगर दिल किधर गया, महरूमियों की धूप में जलता रहा हूं मैं, खाकी बदन है खाक मगर दिल किधर गया। खुर्शीद शेर सुने कि सीने से ले गया मेरी सांसों को खींचकर, सीने से ले गया मेरी सांसों को खींचकर, बेदार दिल को मेरे वो पत्थर का कर गया, सीने से ले गया मेरी सांसों को खींचकर, बेदार दिल को मेरे वो पत्थर का कर गया, दिल के चमन में आया न फिर मौसम बहार, दिल के चमन में आया न फिर मौसम बहार, वो तीरे नीमकश कहीं गहरा उतर गया, दिल के चमन में आया ना फिर मौसम बहार, वो तीरे नीमकश कहीं गहरा उतर गया। और शेर सुने कि मैं आईना हूँ मेरा मुकद्दर है किरचियाँ, मैं आईना हूँ मेरा मुकद्दर है किरचियाँ, लेकिन तेरे सुलूक ने पत्थर का कर दिया, लेकिन तेरे सुलूक ने पत्थर का कर दिया। सक्सेना शेर सुनिए, आप अभी अभी आए हैं। मैंने कहा कि लेकिन तेरे सुलूक ने पत्थर का कर दिया। और शेर ये भी सुने कि मानिंदे संग हो गया अब मोम का ये दिल, मानिंदे संग हो गया अब मोम का ये दिल, वादा शिकन वो फितना ज़बां से मुकर गया, मानिंदे संग हो गया अब मोम का ये दिल, वादा शिकन वो फितना ज़बां से मुकर गया। और शेर सुनिए कि फिर आ गया हूँ मैं तेरी महफिल में लौटकर, आरती जी, फिर आ गया हूँ मैं तेरी महफिल में लौटकर, दिल पर लगा था जख्म जो कम वक्त भर गया, दिल पर लगा था जख्म जो कम वक्त भर गया। और चेहरे पे है रिया तो हूँ अंदर से शादमा, चेहरे पे है रिया तो हूँ अंदर से शादमा, मुझ में बसा हुआ था जो इंसान मर गया, मुझ में बसा हुआ था जो इंसान मर गया। आ जाए मौत भी तो कोई गम नहीं मुझे, आ जाए मौत भी तो कोई गम नहीं मुझे, अब इस फरेबे जिस्त से दिल मेरा भर गया। आ जाए मौत भी तो कोई गम नहीं मुझे, अब इस फरेबे जिस्त से दिल मेरा भर गया। मक्ता हाजिर करता हूँ कि वाहिद ने जब गुनाहों की दहलीज लांघ ली, वाहिद ने जब गुनाहों की
दहलीज लांघ ली, मैं सच कहूं तो अपनी नजर से उतर गया। वाहिद ने जब गुनाहों की दहलीज लांघ ली, मैं सच कहूं तो अपनी नजर से उतर गया। कुछ गम नहीं जो टूट गया, मैं बिखर गया। खुश हूं अमीरे शहर का चेहरा उतर गया। सीने से ले गया मेरी सांसों को खींचकर, बेदार दिल को मेरे वो पत्थर का कर गया। जी बहुत शुक्रिया। चलिए एक किताब और हाजिर करता हूँ। आप मेरे हाफिजे पे बिल्कुल शक ना करें, बहुत स्टोर है मेरे पास। होम्योपैथी खा खा के सब याददाश्त मजबूत कर ली है, पुख्ता कर ली है। मैंने कहा कि एक आस दे के मुझे बदहवास छोड़ गया। एक आस दे के मुझे बदहवास छोड़ गया। मेरे लबों पे समुंदर की प्यास छोड़ गया। और चमन की सैर को निकला था कोई शहजादा। चमन की सैर को निकला था कोई शहजादा, जो हर कली को दरीदा लिबास छोड़ गया। जो हर कली को दरीदा लिबास छोड़ गया। और यहाँ से मैं गज़ल हाजिर करता हूँ। आप जानते हैं कि मुंबई हादसों का शहर है, हलचल बहुत होती है, और उसी हलचल को लेके आज भी यहाँ हलचल है, बहुत तेज़ है। कुछ कहने की कोशिश की है, कहाँ तक कामयाब हुआ ये तो आपकी मोहब्बतें बताएंगी। मैंने कहा कि शहरे आशोब बता, तेरी कहानी लिख दूं। शहरे आशोब बता, तेरी कहानी लिख दूं। कुछ तेरी और मैं कुछ अपनी जुबानी लिख दूं। शहरे आशोब बता, तेरी कहानी लिख दूं। कुछ तेरी और मैं कुछ अपनी जुबानी लिख दूं। शेर देखें कि लकड़ी की तरह ये जलते हुए पत्थर के मकान, लकड़ी की तरह ये जलते हुए पत्थर के मकान, क्यों ना इनको भी सियासत की निशानी लिख दूं। क्यों ना इनको भी सियासत की निशानी लिख दूं। और शेर देखें कि प्यास मजहब की बुझाएगा लहू का दरिया। प्यास मजहब की बुझाएगा लहू का दरिया, कैसे इस बहते हुए खून को पानी लिख दूं। प्यास मजहब की बुझाएगा लहू का दरिया, कैसे इस बहते हुए खून को पानी लिख दूं। और शेर सुने कि हर तरफ आहो फुगा और ये धुंधकते मंजर। अभी थोड़े दिन पहले दिल्ली में आपने लाइव देखी चीज़ें, बॉम्बे में भी होती हैं, सब जगह होती हैं। हम पता नहीं क्यों इतने वहशियाना मिजाज के हो गए हैं कि हमको ये किए बिना सुकून नहीं मिलता है। तब मैंने कहा कि शहरे आशोब बता, तेरी कहानी लिख दूं। कुछ तेरी और मैं कुछ अपनी जुबानी लिख दूं। लकड़ी की तरह ये जलते हुए पत्थर के मकान, क्यों ना इनको भी सियासत की निशानी लिख दूं। और तब ये शेर कहा कि हर तरफ आहो फुगा और ये धुंधकते मंजर। हर तरफ आहो फुगा और ये धुंधकते मंजर। शब गजीदा तेरे हाथों की निशानी लिख दूं। शब गजीदा तेरे हाथों की निशानी लिख दूं। और शेर सुने कि वो शिगाफों में छुपाए है जो अस्मत अपनी। वो शिगाफों में छुपाए है जो अस्मत अपनी। चांदनी रात तेरी काली कहानी लिख दूं। वो शिगाफों में छुपाए है, चिथड़ों में अपनी इज्जत को जो छुपाए है, वो शिगाफों में छुपाए है जो अस्मत अपनी। चांदनी रात तेरी काली कहानी लिख दूं। और कैसे बर्बाद किया था मुझे तूने जालिम, कैसे बर्बाद किया था तूने मुझे जालिम। याद आया कि कहानी वो पुरानी लिख दूं। याद आया कि कहानी वो पुरानी लिख दूं। और शेर सुनिए कि
मनोज जी शेर सुनिए कि जी, खासतौर से आपके लिए हाजिर कर रहा हूं कि वो मचल जाती है आगोश में लेने को मुझे। वो मचल जाती है आगोश में लेने को मुझे। क्यों ना इस मौत को ही अपनी दीवानी लिख दूं। वो मचल जाती है आगोश में लेने को मुझे। क्यों ना इस मौत को ही अपनी दीवानी लिख दूं। क्यों ना इस मौत को ही अपनी दीवानी लिख दूं। और शेर सुने कि आन पे आऊं तो दुनिया का पलट दूं नक्शा। आन पे आऊं तो दुनिया का पलट दूं नक्शा। कतरे कतरे में समंदर की रवानी लिख दूं। आन पे आऊं तो दुनिया का पलट दूं नक्शा। कतरे कतरे में समुंदर की रवानी लिख दूं। गजल का मक्ता हाजिर करता हूं कि रख दूं अशआर में अल्फाज के मोती वाहिद। रख दूं अशआर में अल्फाज के मोती वाहिद। और गजलों की जबीनों पर मानी लिख दूं। शहर आशो बता तेरी कहानी लिख दूं। कुछ तेरी और मैं कुछ अपनी जुबानी लिख दूं। लकड़ी की तरह ही जलते हुए पत्थर के मकान। क्यों ना लकड़ी की तरह ये जलते हुए पत्थर के मकान, क्यों ना इनको भी सियासत की निशानी लिख दूं। शहर आशो बता तेरी कहानी लिख दूं। जी बहुत शुक्रिया। और अगर वक्त हो तो एक नज़्म और हाजिर करता हूं। मुझे 5 मिनट पहले जरा इतला कर दीजिए, क्योंकि एक नज़्म ख़ास तौर से आपके लिए सुनानी है। माँ का उन्वान पे है वो, लेकिन इसके पहले एक नज़्म हाजिर करता हूँ। अपनी दुआओं से नवाजें। मैंने कहा कि पहले एक कथा हाजिर करता हूँ। मैंने कहा कि लिखता हूँ अपने दिल से लहू को निचोड़कर। मनोज जी बहुत शुक्रिया। लिखता हूँ अपने दिल से लहू को निचोड़कर, अपने बदन की सारी सलीबों को तोड़कर, और करता हूँ खुद से मिलने की दिन रात कोशिशें। लिखता हूँ अपने दिल से लहू को निचोड़कर, अपने बदन की सारी सलीबों को तोड़कर, करता हूँ खुद से मिलने की दिन रात कोशिशें। आईने तोड़कर कभी आईने जोड़कर, आईने तोड़कर कभी आईने जोड़कर। बहुत शुक्रिया। और दोस्तों, अब जो नज़्म मैं आपको हाजिर कर रहा हूँ, आप यकीन माने कि ये मनोज जी की और सरिता जी की हौसला अफजाई है। और मैं कैसे भूल सकता हूँ कि अफरोज़ आलम भाई, जो बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता शायर हैं, जद्दा से तशरीफ़ रखते हैं, उनकी नवल जी डॉक्टर साहब आदाब, उनकी रहनुमाई, उनकी आइडियारी के चलते मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। उनको भी इस्तकबाल करता हूँ, शामदीद बोलता हूँ। ये नज़्म मैंने आज तक कहीं नहीं पढ़ी है, पहली बार किसी मंच पर पढ़ रहा हूँ। अपनी दुआओं से नवाजें। हरीश जी जुड़े हैं। हरीश जी बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, मैंने कहा कि बदहवासी भरा था जीवन मेरा, गीत खुशियों के फिर भी मैं गाता रहा। यह उस दौर की नज़्म है जब मैंने बिल्कुल शुरुआत की थी कि बदहवासी भरा था ये जीवन मेरा, गीत खुशियों के फिर भी मैं गाता रहा। पीता रहा अपनी पलकों के आंसू, गम के निवाले में खाता रहा। खड़ा था मैं भी उस भीड़ में जहाँ चोली ने दामन को लूटा, और धूल खुद की ही खुद पे उड़ाता रहा। बदहवासी भरा था ये जीवन मेरा, गीत खुशियों के फिर भी मैं गाता रहा। पीता रहा अपनी पलकों के आंसू, गम के निवाले में खाता रहा। कि सौदा उसूलों से कभी किया ही नहीं। सौदा फैजल भाई आदाब। सौदा उसूलों से कभी किया ही नहीं, दया का एक पल भी कभी जिया ही नहीं। मैं तो अपनों में भी रहा बेगानों की तरह, मगर शिकवा कभी किसी से कोई किया ही नहीं। मैं उम्र भर भटकता रहा एक सच्चे दोस्त की तलाश में। मैं उम्र भर भटकता रहा एक सच्चे दोस्त की तलाश में, मगर हर बार मुझको मतलबी यार ही मिला, और फर्ज अपना निभाने की खातिर खुद को मिटा भी दिया, लेकिन हर बार मुझे कांटों का हार ही मिला। कभी रो रो कर, कभी हंस हंस कर, कभी रो रो कर, कभी हंस हंस कर, कर्ज दोस्ती का मैं चुकाता रहा। बदहवासी भरा था जीवन मेरा, गीत खुशियों के फिर भी मैं गाता रहा। पीता रहा मैं अपनी पलकों के आंसू, गम के निवाले में खाता रहा। आगे सुने कि
निगाहें मंजिल पर लगाए पथरीली राहों पर चलता गया। निगाहें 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 मंजिल पर लगाए पथरीली राहों पर चलता गया। ना कोई होश था ना कुछ खबर, पांव के छालों से लहू बहता गया। लहू लुहानती जमी अश्कों से तर आसमां हो गया। देख कर हकीकत में परेशान था कि मेरा हमनसी कितना बदगुमा हो गया। मैं पसीने से लथपथ जमी खून से, मगर दरीचा कोई खुला ना था। देख कर यह मंजर में पशेमा था कि चेहरा मेरे भी शहर का कितना बदनुमा हो गया। मुझे मालूम था कि बेमुरब्बत है ये दुनिया, फिर भी मैं नजरें मिलाता रहा। और रंजोगम सारी दुनिया का दिल में सजोए प्यार की खुशबू उड़ाता रहा। बदहवासी भरा था जीवन मेरा, गीत खुशियों के फिर भी मैं गाता रहा। पीता रहा अपनी पलकों के आंसू, गम के निवाले में खाता रहा। मैंने भी कसम खाई थी कि एक दिन आसमां झुका कर रहूंगा। मैंने भी कसम खाई थी कि आसमां झुकाकर रहूंगा। अगर जिंदा रहा तो आखिरी सांस तक ही सही, मगर कर्ज मिट्टी का चुका कर रहूंगा। तोड़ने चला था चांद तारे, मैं खुद ही टूट कर रह गया। तोड़ने चला था चांद तारे, मैं खुद ही टूट कर रह गया। निष्ठुर वक्त की पत्थर जमीन पे किस्मत सा फूट कर रह गया। मैं तोड़ने चला था चांद तारे, मगर खुद ही टूट कर रह गया। निष्ठुर वक्त की पत्थर जमीन पर किस्मत सा फूट कर रह गया। ऐ खुदा बता तेरा शुक्रिया कैसे अदा करूं। ऐ खुदा बता तेरा शुक्रिया कैसे अदा करूं। बुतों के शहर में एक कब्र मेरी भी बना दी तूने। ऐ खुदा बता तेरा शुक्रिया कैसे अदा करूं कि बुतों के शहर में एक कब्र मेरी भी बना दी तूने। आखिरी दौर में ही सही, मगर रिश्तों की असली तस्वीर तो दिखा दी तूने। आज फिर एक कसम खाता हूं, आज फिर एक कसम खाता हूं कि अब किसी अपने पर आहें न भरूंगा। हालात चाहे जो भी हो, खूने जिगर को आंखों में उतरने न दूंगा। आज फिर एक कसम खाता हूं, आज फिर एक कसम खाता हूं कि अब किसी अपने पर आहें न भरूंगा। हालात चाहे जो भी हो, खूने जिगर को आंखों में उतरने न दूंगा। और गम के अंधेरों में पला हूं मैं, ताउम्र कांटों पर चला हूं मैं। गम के अंधेरों में पला हूं मैं, ताउम्र कांटों पर चला हूं मैं। कभी चिलचिलाती धूप भी जला ना सकी, कभी दूध सी नरम चांदनी में जला हूं मैं। और मुझे मालूम था कि दिल को एक खिलौना समझती है दुनिया। मुझे मालूम था कि दिल को एक खिलौना समझती है दुनिया। फिर भी हर किसी से मैं दिल लगाता रहा। और अपने ही चमन को जब बहारों ने लूटा, मैं बहारों के नक्श पा मिटाता रहा। बदहवासी भरा था जीवन मेरा, गीत खुशियों के फिर भी मैं गाता रहा। पीता रहा अपनी पलकों के आंसू, गम के निवाले में खाता रहा। खड़ा था मैं भी उस भीड़ में जहां अपनों ने अपनों को लूटा, और धूल खुद की ही खुद पे उड़ाता रहा। बदहवासी भरा था ये जीवन मेरा, गीत खुशियों के फिर भी मैं गाता रहा। बहुत शुक्रिया जी, मुझे वक्त का बता दीजिए। मैं एक और हाजिर करता हूं कि थोड़ा सा टेस्ट बदलने की कोशिश करता हूं। एक बतला दो शेर हाजिर करता हूं कि सदफ जैसी इन आंखों से कहीं जब अश्क ढलते हैं, सदफ जैसी इन आंखों से कहीं जब अश्क ढलते हैं, तुम्हारे सुर्ख आरिज़ पे कई गौहर बिखरते हैं। सदफ जैसी इन आंखों से कहीं जब अश्क ढलते हैं, तुम्हारे सुर्ख आरिज़ पे कई गौहर बिखरते हैं। और महक उठती है तेरे हुस्न की बगिया बहारों सी, लबे गुलदान में गोया हजारों फूल खिलते हैं। सदफ जैसी इन आंखों से कहीं जब अश्क ढलते हैं, तुम्हारे सुर्ख आरिज़ पे कई गौहर बिखरते हैं। और गज़ल का मतलब हाजिर करता हूँ कि जब जब तूने आह भरी है, तब तब टूटा आईना। जब जब तूने आह भरी है, तब तब टूटा आईना। मेरे दिल से नाजुक निकला तेरे घर का आईना। जब जब तूने आह भरी है, तब तब टूटा आईना। मेरे दिल से नाजुक निकला तेरे घर का आईना। और शेर सुने कि ऐसा नशा है हुस्न का तेरे, जैसे कोई मैखाना हो।
ऐसा नशा है हुस्न का तेरे, जैसे कोई मैखाना हो। आंखों से आंखें मिलते ही हाथ से छूटा आईना। आंखों से आंखें मिलते ही हाथ से छूटा आईना। और जुल्फे परेशान रुख पे बिखरी, जैसे चांद पे अब्र कोई। जुल्फे परेशान रुख पे बिखरी, जैसे चांद पे अब्र कोई। जब जब चांद पे बदली छाई, तब तब टूटा आईना। जुल्फे परेशान रुख पे बिखरी, जैसे चांद पे अब्र कोई। जब जब चांद पे बदली छाई, तब तब टूटा आईना। तब तब टूटा आईना। और ये शेर देखें कि नजरों में रहते थे जिनकी, वही नजर से दूर हुए। नजरों में रहते थे जिनकी, वही नजर से दूर हुए। दिल पर ठेस लगाकर बोले, कैसे रूठा आईना। दिल पर ठेस लगाकर बोले, कैसे रूठा आईना। और दोस्तों, अब जो शेर मैं आपको दे रहा हूं, इस पे आपको जितनी भी मोहब्बतें आपके पास हैं, अगर आप मेरे शेर तक पहुंचे तो सब लुटा दीजिए, क्योंकि शायद इससे बेहतर शेर मैं अपनी लाइफ में दूसरा न कह पाऊं। मैंने कहा कि तकते रहते दुनिया वाले जिस चेहरे को शामो सहर। तकते रहते दुनिया वाले जिस चेहरे को शामो सहर। उस चेहरे को देख के एक दिन फूट के रोया आईना। तकते रहते दुनिया वाले जिस चेहरे को शामो सहर। उस चेहरे को देख के एक दिन फूट के रोया आईना। मैं शेर की तशरीह करना चाहूंगा कि वो कमसिन, वो लड़की, वो महिला, खूबसूरती की एक जीती जागती मिसाल, जिसको हर उम्र का आदमी चाहता था कि एक बार मैं नजर भर के देख लूं। चलती फिरती जन्नत आप कह सकते हैं। और वो सुबह से लेकर शाम तक शीशे के सामने, आईने के सामने 100 बार सजती संवरती थी। लेकिन एक दिन, आपकी दिल्ली तो इसमें बहुत आगे है, किसी कमजर्फ ने एसिड डालकर उसका चेहरा खराब कर दिया। वही लड़की एसिड से बिगड़ा हुआ चेहरा लेकर उसी आईने के सामने जब जाती है, जिसके सामने वो दिन में 100 बार सजा संवरा करती थी, तब ये शेर बनता है कि तकते रहते दुनिया वाले जिस चेहरे को शामो सहर। उस चेहरे को देख के एक दिन फूट के रोया आईना। उस चेहरे को देख के एक दिन फूट के रोया आईना। और शेर सुने कि मेरे दिल पर दाग हैं कितने, सच सच मुझको बतलाओ। मेरे दिल पर दाग हैं कितने, सच सच मुझको बतलाओ। मेरी जानिब देखा लेकिन बस मुस्काया आईना। मेरी जानिब देखा लेकिन बस मुस्काया आईना। और तुमने जो भी बोला मुझको, मैंने वो सब मान लिया। तुमने जो भी बोला मुझको, मैंने वो सब मान लिया। फिर किस बात से रहता है रूठा रूठा आईना। फिर किस बात से रहता है रूठा रूठा आईना। और शेर सुनिए कि तेरी चाहत में हमने क्या क्या मसाइब झेले हैं। तुमसे मिलने की चाहत में क्या क्या मसाइब झेले हैं। तुमसे मिलने की चाहत में क्या क्या मसाइब झेले हैं। शहरों में बंजारों सा फिरता देखा आईना। तुमसे मिलने की चाहत में क्या क्या मसाइब झेले हैं। शहरों में बंजारों सा फिरता देखा आईना। गजल का मक्ता हाजिर करता हूँ। आज तबीयत ठीक नहीं थी, लेकिन फिर भी करना था। जी शुक्रिया, कोई बात नहीं। कि तुमसे मिलने की चाहत में क्या क्या मसाइब झेले हैं। शहरों में बंजारों सा फिरता देखा आईना। मक्ता हाजिर करता हूँ कि वाहिद आस लगाए रखना, गम का मौसम बदलेगा। वाहिद आस लगाए रखना, गम का मौसम बदलेगा। धीरे धीरे पिघलेगा ये संगे दिल का आईना। जब जब तूने आह भरी है, तब तब टूटा आईना।
जब जब तूने आह भरी है तब तब टूटा आईना, मेरे दिल से नाजुक निकला तेरे दिल का आईना, मेरे दिल से नाजुक निकला तेरे घर का आईना। बहुत शुक्रिया। और दोस्तों, वक्त कितना हो गया मुझे भी नहीं मालूम। आज की आखिरी पेशकश मैं आपके सामने पेश करता हूँ। ये नज़्म जो माँ के ऊपर है, ये भी मैंने बहुत कम जगह पढ़ी है। मैंने कहा कि एक लड़का कभी जो अपनी माँ के लिए लिखा करता था कि आज मैं जी भरकर रोना चाहता हूँ, आज मैं जी भरकर रोना चाहता हूँ, किसी की पाक मोहब्बत में खोना चाहता हूँ। मुद्दतें हो गईं तेरी लोरियां नहीं सुनी माँ, मुद्दतें हो गईं तेरी लोरियां नहीं सुनी माँ, आज तेरे पहलू में सर रख कर सोना चाहता हूँ। कि निशब्द हुआ मुखमंडल बेजान तन बदन मेरा, निशब्द हुआ मुखमंडल बेजान तन बदन मेरा, माँ की याद जब आई रो रो हुआ सवेरा। जो लड़का कभी इस तरह की रचनाएं अपनी माँ के लिए लिखा करता था, वक्त का पहिया ऐसा पलटा कि वो विदेश में जाके बैठ गया, चाह कर भी आ ना सका। उसके बुजुर्ग माँ बाप हिंदुस्तान में रहते हैं, उसकी माँ बहुत सीरियस है और उसके पिता, उसके वालिद जो है, अपने बेटे को उसकी माँ का आंखों देखा हाल लिख रहे हैं। और वो लिखते लिखते वो भी अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं, वो भी खुदा को प्यारे हो जाते हैं, वो भी भगवान को प्यारे हो जाते हैं। वो क्या उसमें लिख रहे हैं मैं आपको पेश करता हूँ और आप अपनी मोहब्बतों से नवाजिए। वो लिखते हैं कि तू आ जाता तो अच्छा था, तू आ जाता तो अच्छा था, तेरी माँ की ये चाहत थी। तू आ जाता तो अच्छा था, तेरी माँ की ये चाहत थी, तेरा मुंह देखना ही आखिरी एक उसकी हसरत थी। तेरा मुंह देखना ही आखिरी एक उसकी हसरत थी। और शेर सुने कि मनोज जी, सफर हो आखिरी पूरा तेरे कांधों पे चल करके, सफर हो आखिरी पूरा तेरे कांधों पे चल करके, यही मांगी दुआ रब से यही उसकी अकीदत थी। सरिता जी बहुत शुक्रिया। यही मांगी दुआ रब से यही उसकी अकीदत थी। तेरी तस्वीर सीने से लगाए हो गई रुखसत, तेरी तस्वीर सीने से लगाए हो गई रुखसत, तुझे दुनिया से रगबत है उसे तुझसे मोहब्बत थी। तेरी तस्वीर सीने से लगाए हो गई रुखसत, तुझे दुनिया से रगबत थी, तुझे दुनिया से रगबत है उसे तुझसे मोहब्बत थी। और ये शेर नहीं है, दिल का टुकड़ा है। आपको हाजिर करता हूं कि मयस्सर थी उसे यूं तो जहां की नेमतें सारी, मयस्सर थी उसे यूं तो जहां की नेमतें सारी, वही कांधे नदारत थे उसे जिनकी जरूरत थी। मयस्सर थी उसे यूं तो जहां की नेमतें सारी, वही कांधे नदारत थे उसे जिनकी जरूरत थी। ठहर सकते नहीं थे और हमें जाना जरूरी था। यहां से पलट जाता है, वो खुद ही जो है समझ जाते कि मेरा वक्त आ चुका है, कि ठहर सकते नहीं थे और हमें जाना जरूरी था। ठहरने की हमारे पास बस इतनी मोहलत थी, ठहरने की हमारे पास बस इतनी मोहलत थी। गिला तुझसे करें कैसे, करें शिकवा भी कैसे हम, गिला तुझसे करें कैसे, करें शिकवा भी कैसे हम, तुझे परदेश भेजेंगे हमारी अपनी हसरत थी। और वही काटा है हमने भी जो बोया था कभी हमने, वही काटा है हमने भी जो बोया था कभी हमने। जो हालत आज अपनी है वही अब्बू की हालत थी। और इसका मक्ता हाजिर करता हूं कि
रहे तू शाद व आबाद वाहिद सुन मेरे बेटा, रहे तू शाद व आबाद वाहिद सुन मेरे बेटा, हमें जाना ज़रूरी था मगर मुश्किल रुखसत थी, तू आ जाता तो अच्छा था, तेरी माँ की ये चाहत थी, तेरा मुंह देखना ही आखिरी एक उसकी हसरत थी, सफ़र हो आखिरी पूरा तेरे कांधों पे चल कर के, वही कांधे नदारत थे उसे जिनकी ज़रूरत थी। बहुत शुक्रिया, और आप लोगों ने मेरी हौसला अफजाई की, आप जुड़े रहे, इसके लिए मैं तहे दिल से आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। डॉक्टर साहब का, मनोज जी, आरती जी, सिद्दीकी भाई, सरिता जी और जितने भी लोग जुड़े हैं जिनका मैं नाम नहीं ले पा रहा हूँ, आप सब काबिल एहतराम हैं, आपकी काविशें काबिल सताइश हैं। मुझ नाचीज़ से जाने अनजाने में कुछ गलती हो गई हो तो माजरत खा हूँ। अगली बार फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया, शब खैर। जी आरती जी, और कुछ आदेश? हेलो जी आरती जी, कुछ आदेश बताएं आप। विदा लूँ आपसे? जी बहुत शुक्रिया जी, नवाजिश, थैंक यू सो मच।